ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਦਰਦੀ। ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਦਰਦੀ। ਦੇਸੂ ਚਾ ਪਰਦੇਸ ਸਟਿਆ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਮਾਲਕ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करना कि मेरे सारे देखने वाले बहुत अच्छे होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो मैं भी बड़ा ज़बरदस्त ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़वजल। अज दी जनाब मामलात ये होए ना कि उठे हाँ तो बारिश है बहुत तेज़ लगी। तो हूँ बच्चों की डिमांड आई है जी कि नाश्ता पहला ये प्लान से भी बाहर चलीए। तो जो बाहर का माहौल तकिया ने बारिश टाइम मसला तक है तो सारे सकून जो हो गए ना आदि जी नहीं असी नहीं जाना डैड तुसी लैके आओ। हूँ चले जनाब इतना आलम राग बलाल स्वीट वाले ने उन्होंने को ब्रेकफास्ट लैसा हलवा तो पूड़ी बाकी जो कोई बनाना ना घर बच्चे लगे नहीं करन। मनु आदे जी तुसी ये लैके आओ। तो मैं ठीक है जनाब वो लै आने तो नाल तुहानू बाहर का भी व्यू दिखाने तो कि मामलात ने बारिश बहुत ਜਿਹੜੇ हालात खराब हैं। ਇਹ जनाब बाहर के मामलात चाह रहे जी बारिश देखो माशाल्लाह लगी हुई है। तो हम असी जा रहे हैं जनाब नाश्ते की फाइनिंग करन हलवा पूड़ी लैके आने। तो यार राती बड़ा फिर मामला हो गया भी राती मैं वीडियो बड़ी ज़बरदस्त कल की बनाई सी बहुत ज़बरदस्त किस्म की। मैडम साहबा ने निहारी बनाई सी बल्कि कल पहले तो काम तो बहुत बिजी रहे हैं ना वो गुजरिया दिन। तो उस तो बाद जनाब जो राती घर आए हैं ना घर आ गया अस फिर वीडियो शीडियो बनाई सारा कुछ अपलोड कर लगे तो मेरे फोन च प्रॉब्लम आ गई कोई दे जड़ा ना सिस्टम ब्लॉकेज आ गई तो वो मैनू वीडियो मेरी ऑटोमैटिक कोई डिलीट हो गई है। तो सारा असम प्लीज़ रिक्वेस्ट की जाती है कोई अला नस्ल का जड़ा ना वो फोन डोड़ो क्योंकि ये जड़े ना जो वीडियो शीडियो बनाई दी एंड का GB खत्म हो जाते जे मतलब पता नहीं आई डोंट नो व्हाट आर यू डूइंग एंड दिस एंड पता नहीं के ठीक है। तो प्लीज़ सर आसम को अला नस्ल का फोन फाइंड आउट करो तो काम चलना जी क्योंकि इस फोन का कंप्लेना बड़िया आ रही हैं रिजल्ट भी अच्छा नहीं तो वैसे भी मतलब ये जगह ही को नहीं बची हो 48+ तो ये GB ऐपां हुई आसम साहब। तो प्लीज़ फोन का फाइंड आउट क्विक रिस्पॉन्स करो। ए जनाब उसी हूँ पहुँच आए जे नियरली आलम राग असी पहुँच आए अलहमदुलिल्लाह जनाब। हमने इतों लैफ्ट कर सा तो नाल ही बलाल स्वीट आ रही तो बारिश देखो सही टकावी लगी हुई है टकावी जिन्हों कहते हैं ना वो लगी हुई है। जनाब आ गए हैं बलाल स्वीट तो देखो माशाल्लाह इन्हों के मामलात कैसे ज़बरदस्त चीज़ां बनी हैं। दो पोर्शन हलवा पूरी और दो कतले में अच्छा वेजिटेबल पुरेशी पाउंड। जनाब लैके तो असी निकल आए हैं बल्कि एक चीज़ होर लाई है बेसन थोड़ा गड़बड़ कर रहे असी टॉयलेट च न वो वास्ते भी वो लिक्विड जहा लिया मैं चलो वो भी जड़ा ना अज बारिश के टाइम तो उसनों भी मैं सॉर्टेड कर लाँगा। ये हूँ लगे हैं बसंती च बहने हैं जनाब तो घर पहुँचने हैं क्योंकि वाम जड़ा वेट कर रही है उसे। जनाब लैके नाश्ता तो असी आ गए हैं हूँ अंदर चलने तो चल के खोलने बालने तकने तो बारिश बहुत ज़्यादा लगी। जनाब चाह भी बनती है पी तो नाल देसी चाह बनेगी नाल बच्चों वास्ते अंडे भी जड़े ने वो बनाए जाएंगे। अंडे आ गए जे ईसा साहब नूं अंडा पसंद नहीं सी आया फिर उन्होंने वास्ते सैपरेट पप अंडा बनाया गया। ये तो बाद जड़े ने पप अंडा उन्होंने वास्ते बनाया गया तो नाल रोटी पकाई है तो अलखाजा मतलब पराठा तो बाकी है हूँ ईसा साहब का पप अंडा लगा बनन तो नाल ही देसी हूँ इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल स्टार्ट कर लाँगे। एवरीथिंग रेडी है बस आई छोटी मोटी चीज़ बनानी सी है। चाह भी साड़ी नियरली डन होने वाली है और 5 मिनट बाद चाह डन हो जाएगी तो असी इंशाअल्लाह नाल खाएंगे
तो फिर तुहानू तकांगे तो चैनल नू सबसक्राइब लाजमी करना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए जनाब अल्लाह पाक दी बहुत सारिया नेमतां पईयां ने। नाश्ते विच देखो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हलवा पूड़ी भी लैके आए हैं बच्चों ने अपने वास्ते, वो पाव अंडे ते ब्रैड ये वो चने नाल अल्हम्दुलिल्लाह, ते पराठा शरीफ भी है मैं, ते वीकेंड भी है प्लस अज बारिश है तो इतना जड़ा नहीं तो नॉर्मल ब्रैड ते अंडे वाला काम चलता है। तो ये हूँ अल्हम्दुलिल्लाह शुरू करने चेक करने बिस्मिल्लाह करके ते नाल तुहानू टेस्ट कराने जनाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये लैके आए हैं बिलाल स्वीट की बड़ी जबरदस्त होंगे ना हलवा पूड़ी ना, तो वो फिर बारिश की वजह तो बिस्मिल्लाह सुपर डुपर है। मैं ये काफ़ी इसका तजर्बा है मेरा, तो बाकी इंशाल्लाह नाश्ता सारी फैमिली करना है। इस सिर्फ मेरे घने का नहीं है, माशाल्लाह सारे बच्चे भी नाल बैठे उन्हें भी करना है। मतलब आह पर यह देख लो जनाब, यह मेरा देसी चाह का देसी कप, कोई शक हो कोई कप मेरे है जनाब कप है मेरा, तो हूँ अल्लाह रसूल के हवाले है। बाकी दी गल्लां बाद करांगे इंशाल्लाह। अज एक दो दोस्तों भी मिलना है, हूँ बल्कि मसा फोन आया उन्होंने को जाना है, उन्होंने एक दो मामलात क्लीयर करने। तो एक मेरा फ्रेंड शेफील्ड तो आ रहा है, इतने मूव हो रहा है, वो खाने शाने का एहतमाम करना है। तो बाकी मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो। दुआवां याद रखो, अपना ख्याल रखो, इस चैनल का ख्याल रखो। अल्लाह सोने दे वाला है। अल्लाह हाफिज़।